शिवलिंग को कितना भोग लगाना चाहिए, ऐसा नहीं कि जितना मन में आए सो लगा दो, नहीं, ये भी लिखा। मनुष्य अर्थात हमारे द्वारा, आपके द्वारा जो शिवलिंग का निर्माण हुआ है, उस शिवलिंग को 1 सेर भोग लगाना चाहिए। 1 सेर। देवताओं के द्वारा जो शिवलिंग बनाई गई है उसको 3 सेर भोग लगाना चाहिए। और जो स्वयं शिवलिंग प्रकट हुई है, ज्योतिर्लिंग, ओमकारेश्वर, महाकाल, सोमनाथ, केदारनाथ, ये अपने आप प्रकट है, ये किसी मनुष्य ने नहीं बनाए। स्वयं शिवलिंग के लिए 5 सेर भोग लगना चाहिए।